इस ट्रैक का सबसे अच्छी बात पता है क्या है? यहाँ पे हर चीज़ आपको मिलेगा, हर चीज़, पानी, सुकून, पीस, हवा, वेदर, हर चीज़ मिलेगा। देखो अभी मैं वाटरफॉल पे खड़ा हूँ, आपको नीचे भी दिखाया था। यहाँ पे बहुत बड़ा वाटरफॉल है। आप बैठो, पानी पियो, चाय बनाओ, कॉफ़ी बनाओ, मैगी बनाओ, जो आपको करना है वो करो, रिफ्रेश हो जाओ, फिर आप आगे कंटिन्यू करो। बहुत